हन्नू भाई आपका फ़ोन कब से बज रहा है? प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। हन्नू भाई आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ पिक अप द कॉल। हन्नू भाई आपका फ़ोन कब से बज रहा है? प्लीज़ थोड़ी सी टाइम निकालकर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। बहुत ही ज़रूरी बात करनी है हन्नू भाई, प्लीज़ पिक अप द कॉल। प्लीज़ पिक अप द कॉल हन्नू भाई, प्लीज़ पिक अप द कॉल प्लीज़।